हमदान कैटल फार्म एंड सप्लाई सेंटर। उम्मीद है कि तमाम दोस्त आप खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने सामान में रखे, आपकी रोज़ी आपकी इसमें बरकतें अता फरमाए। तो ये हैंग कर रहा है बहुत ज़्यादा, न्यू एंट्री है फार्म की। और अदील इफ्तिखार, सैयद अदील इफ्तिखार साहब है, ये जानवर उनका है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, अमेरिका में होते हैं बेसिकली, ये डिस्ट्रिक्ट रिंगर खान के हैं। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना सैयद अदील इफ्तिखार साहब के नसीब में करें, और जिस मकसद के लिए उन्होंने ये जानवर परचेज़ किया है उन्हें इस मकसद में कामयाबी अता फरमाए। जानवर का कलर बहुत ही प्यारा है माशाल्लाह का, कमेंट लाजमी पास कीजिएगा। गुलाबी में स्मार्टू बच्चा है ये। बाकी फ्रेंड्स वेबसाइट पर तकरीबन जो है ना वो काम कंप्लीट हो चुका है, बस किसी हफ्ते के अंदर ना हम लॉन्च कर देंगे। काफ़ी दोस्त पूछते हैं कहते हैं भाई अभी तक वेबसाइट लॉन्च नहीं हुई, तो मैं आप भाइयों से कहूँगा कि बस इसी हफ्ते के अंदर जो है ना वो लॉन्च हो जाएगी, और आप वेबसाइट को जो है ना ज्वाइन करके वहाँ से ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो वेबसाइट का जो नाम है वो www.makba.co.uk है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी कमेंट सेक्शन में बताइएगा बच्चा आपको। माशाल्लाह देखते हैं कि क्या लाइव वेट आ रहा है। कांटे पे चढ़ चुका है जानवर। 340 kg है जी लाइव वेट, 340 kg। असल में 2-4 kg कांटा ऊपर बता रहा है, ये 2-4 kg का डिफरेंस आ रहा है। चलें जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना सैयद अदील इफ्तिखार साहब के नसीब में करे, और जिस मकसद के लिए ये जानवर उन्होंने परचेज़ किया इस मकसद में उन्हें कामयाबी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन।